दोस्तों इंडिया में लॉन्च हो चुका है ओप्पो की तरफ से ओप्पो रेनो 6 5G। जितना बड़ा इस स्मार्टफोन का नाम है उतना ही बेहतरीन इस स्मार्टफोन के फीचर देखने को मिल जाता है। अगर आप एक कम दाम में अच्छा स्मार्टफोन लेने की सोच रहे हैं तो ओप्पो रेनो 6 5G एक अच्छा विकल्प हो सकता है। तो आज की इस वीडियो में इसी फ़ोन के बारे में बात करेंगे। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है बिट्टू, आप देख रहे हैं टेक्निकल बिट्टू सिंह। दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारे वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को ऑन कर दें ताकि हमारे आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों ओप्पो रेनो 6 5G एंड्रॉयड 11 बेस्ड कलर OS 11.3 पर आधारित है। इसमें 8GB प्लस 128GB का स्टोरेज दी गई है और इसकी कीमत की बात करें तो 29,990 रुपये है। इसमें 6.43 इंच का फुल HD प्लस डिस्प्ले दी गई है जो कि 1080 × 2400 पिक्सल स्क्रीन रेजोल्यूशन और 90 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ आती है। यह स्मार्टफोन MediaTek Dimensity 900 प्रोसेसर पर काम करता है। इसमें ट्रिपल कैमरा सेटअप दिया गया है। इसका मेन सेंसर 64 मेगापिक्सल का है जबकि 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस और 2 मेगापिक्सल का माइक्रो शूटर मौजूद है। वहीं सेल्फी के लिए इसमें 32 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा दिया गया है। फ़ोन में 65 वाट सुपर वोस्ट 2.2 फास्ट चार्जिंग सपोर्ट के साथ 4300 mAh की बैटरी दी गई है। आई होप इस वीडियो में पूरा जानकारी मिला होगा। तो इसी तरह के टेक वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल टेक्निकल बिट्टू सिंह को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ नए टिप्स के साथ।